हेलो गाइस, आज आपका भाई करने वाला है रेक्सॉन का रिपेयर। चलिए फटाफट से इसको रेडी करते गाइस। एक ही जगह पे चार चार लेंस डाला हुआ था पंचर का, लेकिन किसी के दिमाग में ये ख्याल नहीं आया कि अंदर से भी बन सकता है। सेंसर वाले का इसकी थोड़ा संभाल के खोलना पड़ेगा इसको, क्योंकि काफ़ी महंगा आता है। 8-9 हज़ार का सेंसर आता है। इसको कट बीट करके निकाल दिया हुआ है। चार चार लेंस है, 2 नंबर का ओवर साइज का पैसे फटाफट। आपको वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करें गाइस। कमेंट करें वीडियो कैसा लगा। आगे चल के और भी आपका भाई बहुत मेहनत कर रहा है, डेली वीडियो डाल रहा हूँ गाइस, लेकिन लाइक व्यूज़ नहीं आ रहे कुछ भी। थोड़ा सपोर्ट करें गाइस। सेंसर वाले इसको फिटिंग करते हैं थोड़ा बचाते हुए। ओके गाइस, मिलते हैं फिर नेक्स्ट ब्लॉग में। कंप्लीट हो चुका है। बाय, थैंक यू।